वालेकुम। हारिस ऑटो से हारिस, ये चंगान आई हुई है हमारे पास। इसमें इंजन में आवाज़ आ रही है। अच्छा, इंजन की आवाज़ ऐसी मखसूस की है, 2-3 जगह चेक होकर आई है गाड़ी। मतलब एक मखसूस आरपीएम पे आवाज़ आती है। 2500 से लेके 3000 के दरमियान में आवाज़ आती है। 3000 से आरपीएम ऊपर चला जाता है, आवाज़ बंद हो जाती है। और 2500 से आरपीएम नीचे होता है, आवाज़ बंद हो जाती है। 2500 से लेके 3000 के दरमियान आवाज़ आती है, वैसे आवाज़ बंद हो जाती है। अब हम इसका इंजन खुलवा रहे हैं, फिर आपको बताते हैं वो आवाज़ किस चीज़ की है।